अधिकारी नहीं है। तो यहां जो पूरी बात है उसको समझिए। बट व्हेन शी लर्न, लेकिन जब उसने जाना दैट ब्रिजलॉफ वाज नॉट हर हस्बैंड्स चीफ, कि ब्रिजलॉफ उसके पति का अधिकारी नहीं है, यानी जब पत्नी को यह पता लग गया कि यार उस आदमी से कोई नुकसान नहीं है, पहले तो उसको बहुत दुख हुआ, उसको लगा कि अब इसकी नौकरी गई। लेकिन जब पता लगा कि नहीं इनके अधिकारी नहीं है तो उसे लगा कि चलो कोई बात नहीं। शी फेल्ट रिज्यूम्ड, सॉरी रिजॉल्व, रिजॉर्ट का मतलब होता है भरोसा दिलाना, तो उसे थोड़ा सा भरोसा हुआ कि चलो कोई बात नहीं है। स्टिल यू मस्ट गो एंड अपोलोगाइज, लेकिन फिर भी वो बोली, स्टिल फिर भी, यू मस्ट गो तुम्हें जाना चाहिए, एंड अपोलोगाइज और उससे माफी मांगनी चाहिए। फिर भी पत्नी ने कहा कि तो भी तुम्हें जाना चाहिए और उससे माफी मांगनी चाहिए। शी सेड, वो बोली, ही माइट थिंक यू डोंट नो हाउ टू बिहेव इन सोसाइटी, और उसने ये भी बताया, ही माइट थिंक, वह सोच सकता है, यू डोंट नो हाउ टू बिहेव इन सोसाइटी, कि तुम्हें समाज में व्यवहार करना नहीं आता। तो उसके दिमाग में यह बात जा सकती है कि तुम्हें समाज में व्यवहार करना नहीं आता, इसलिए तुम उसके पास जाओ और एक बार उससे माफी मांगो। दैट्स जस्ट इट सेड चर्वियाकॉफ, चर्वियाकॉफ बोला कि मैं ये कर चुका हूं। आई हैव अपोलोगाइज्ड, मैं माफी मांग चुका हूं। बट ही एक्टेड सो क्यूरियसली, लेकिन उसने एक्टेड, प्रतिक्रिया करना, लेकिन उसने क्रिया की, प्रतिक्रिया की, सो क्यूरियसली, इतने दिलचस्प तरीके से। ही डिडंट से एनीथिंग सेंसिबल, उसने कुछ भी संवेदनशील नहीं कहा। यानी मैंने उससे माफी तो मांगी है लेकिन उसका एक्शन ऐसा लगा है मुझे कि उसने कुछ भी संवेदनशील नहीं कहा, मतलब वो मेरे माफी मांगने से संतुष्ट नहीं हुआ, ऐसा उसे लगा। बट देन देयर वॉज नो टाइम फॉर कन्वर्सेशन, लेकिन वो अपनी पत्नी से यह भी कहता है, बट देन देयर वॉज नो टाइम, लेकिन उस समय भी नहीं था फॉर कन्वर्सेशन, बातचीत करने का। तो उसने कहा मैंने जिस समय उनसे बात करी तो वो बातचीत का समय भी नहीं था। यानी सीधी सीधी बात है कि ओपेरा हाउस में बात करी तो वहां दोनों नाटक देखने में व्यस्त थे, तो चर्वियाकॉफ को लगा कि शायद वो जगह सही नहीं थी, वो बातचीत का समय ठीक नहीं था। द फॉलोइंग डे, अगले दिन, चर्वियाकॉफ सेव्ड, चर्वियाकॉफ ने फिर से दाढ़ी बनाई। देखिए 2-3 बार तो वो वहीं माफी मांग चुका ओपेरा हाउस में, तो माफी मांग के ही उसने सामने वाले को पका दिया। अब द फॉलोइंग डे, अगले दिन, चर्वियाकॉफ सेव्ड, चर्वियाकॉफ ने फिर से बढ़िया दाढ़ी बनाई। वोर हिज यूनिफॉर्म, न्यू यूनिफॉर्म, उसने अपनी नई नई यूनिफॉर्म पहनी। एंड वेंट टू ब्रिजलॉफ्स ऑफिस, और फिर से पहुंच गया ब्रिजलॉफ के ऑफिस में, दफ्तर में। टू एक्सप्लेन थिंग्स टू हिम, एक्सप्लेन थिंग्स, चीजों का वर्णन करने के लिए, हिम, उससे। अब वो क्या करता है कि इन द जनरल्स रिसेप्शन रूम, क्या जनरल के रिसेप्शन रूम में पहुंच गया। कहां? रिसेप्शन रूम मतलब स्वागत कक्ष। तो वो जनरल के स्वागत कक्ष में पहुंच गया। देयर वॉज अ लार्ज क्राउड ऑफ पिटिशनर्स, देयर वॉज अ लार्ज क्राउड, एक बड़ी भीड़ थी वहां। पिटिशनर कहते हैं मुवक्किल, मुवक्किल नहीं समझ में आता, जैसे वकील के जो ग्राहक होते हैं वो मुवक्किल होते हैं, तो वहां मुवक्किलों की बड़ी भीड़ थी। सिटिंग एट अ लार्ज टेबल इन द सेंटर ऑफ द रूम वॉज द जनरल, एक बड़ी टेबल पे सब लोग बैठे हुए थे और जनरल जो था वो सिटिंग सेंटर में बैठा हुआ था। हु हैड ऑलरेडी बिगन हिज रिसेप्शन, जो अपने रिसेप्शन को पहले ही प्रारंभ कर चुका था। आफ्टर ही हैड इंट्रोगेटेड, उसके पूछताछ करने से पहले, सेवरल ऑफ द पिटिशनर्स, कई मुवक्किलों से, द जनरल राइज्ड हिज आईज टू चर्वियाकॉफ, तब जाके जनरल ने थोड़ी सी आंख उठाई चर्वियाकॉफ की ओर। तो पहले उसने सारे जो अपने मुवक्किल थे उनसे बात कर ली, फिर उसके बाद उसने चर्वियाकॉफ की ओर देखा और देखते से ही कहता है, यस्टरडे एट द ओपेरा हाउस इफ यू रिमेंबर। तो जैसे ही दोनों की नजर मिली, चर्वियाकॉफ फिर से शुरू, और क्या कहता है कि यस्टरडे एट द ओपेरा हाउस इफ यू रिमेंबर योर एक्सीलेंसी, कि कल ओपेरा हाउस में यदि आपको याद हो मेरे मालिक। द लिटिल ऑफिशियल बिगिन, छोटा अधिकारी
और वो कहता है कि आई स्नीज्ड, मैंने छींक दिया, एंड एक्सीडेंटली स्पेटर्ड, और दुर्घटना से तुम्हारे ऊपर छींक गिर गई, मतलब मैंने थूक दिया। एक्सक्यूज डॉट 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 मतलब एक्सक्यूज मी, मुझे माफ कर दो। अब जनरल को थोड़ा सा गुस्सा आया। वो कहता है कि यू आर टॉकिंग अबाउट द सेम थिंग अगेन। यू आर टॉकिंग, तुम बात कर रहे हो, अबाउट द सेम थिंग, उसी बात को, अगेन दोबारा, यानी तुम एक ही बात को बार बार कह रहे हो। व्हाट नॉनसेंस, क्या मूर्खता है। व्हाट कैन आई डू फॉर यू, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूं। तो उसको लगा यार तुम बताओ, मैंने माफ तो कर दिया, तुम्हें क्या कर सकता हूं तुम्हारे लिए। चर्वियाकोव टर्न्ड पेल, तो वो तो समस्या को निपटाने के लिए ऐसे कह रहा था कि अब इसे खत्म करो, लेकिन चर्वियाकोव को लगा कि ये गुस्सा हो रहा है। तो चर्वियाकोव टर्न्ड पेल, चर्वियाकोव को अचानक से चेहरा उसका पीला पड़ गया। ही वॉन्ट स्पीक टू मी, ये मुझसे नहीं कहेगा। ही सेड टू हिमसेल्फ, उसने खुद से कहा। तो चर्वियाकोव ने अपने आप से बात करी और कहा कि अब ये आदमी मुझसे कुछ कहेगा नहीं। दैट मीन्स ही इज एंग्री, इसका मतलब ये आदमी जरूर क्रोधित तो है। चर्वियाकोव को फिर भी लगा कि यार ये क्रोधित तो है। आई मस्ट एक्सप्लेन द होल थिंग टू हिम, आई मस्ट एक्सप्लेन, मुझे वर्णन करना चाहिए पूरी घटना का इससे। तो फिर शुरू हो जाता है। व्हेन द जनरल हैड फिनिश्ड हिज इंटरव्यू, जब जनरल ने अपना इंटरव्यू पूरा, जो जितने भी उसके पिटिशनर थे सबको खत्म किया, विद द लास्ट पिटिशनर, अपने अंतिम मुवक्किल के साथ भी खत्म कर दिया, एंड वॉज लीविंग, और जब जनरल जाने वाला था, चर्वियाकोव स्टेप्ड अप टू हिम एंड मर्मर्ड। स्टेप्ड अप का मतलब होता है कदम बढ़ाना, टू हिम उसके पास। तो चर्वियाकोव ने अगर अपने कदम जो थे वो उसकी ओर बढ़ाए और जाके वहीं बड़बड़ाया। फिर से गुनगुनाने लगा, कहने लगा, यू मर्मर योर एक्सीलेंसी, मेरे मालिक, इफ आई डेयर टू ट्रबल यू। अब फिर से कहता है कि मेरे मालिक, अगर मैंने तुम्हें परेशान करने का साहस किया है, इट इज ओनली, आई कैन एज्योर यू, मैं आपको भरोसा दिलाता हूं, फ्रॉम अ फीलिंग ऑफ रिपेंटेंस, कि ये केवल पश्चाताप की भावना है। यानी हे मेरे मालिक, अगर आपको लगता है कि मैं बार बार आपको परेशान कर रहा हूं, तो ये केवल पश्चाताप की भावना है। आई डिडंट स्नीज ऑन पर्पज, छींकना मेरा उद्देश्य नहीं था। योर एक्सीलेंसी मस्ट नो दैट, और आप भी इस बात को अच्छे से जानते हैं। द जनरल मेड अ फियरफुल फेस एंड वेव्ड हिज हैंड इन डेस्पेयर। जनरल को लगा कि यार ये तो गले ही पड़ गया। जनरल मेड अ फियरफुल फेस, अब जनरल ने डरावना चेहरा बनाया, एंड वेव्ड हिज हैंड इन डेस्पेयर, और ऐसे अपना हाथ निराशा में उठाया। यू आर सिंपली जॉकिंग सर, और आगे उससे पूछता है, श्रीमान जी क्या आप मजाक कर रहे हैं। ही सेड डिसअपियरिंग बिहाइंड द डोर, और ये कहते कहते वो दरवाजे के बिल्कुल पीछे हो गया। कौन? जनरल, यानी वहां से लगभग निकल गया। अब चर्वियाकोव ने सोचा, यार ही सेज आई एम जोकिंग, ये आदमी कहता है कि मैं मजाक कर रहा हूं। थॉट चर्वियाकोव ने सोचा, बट देयर इज नो जोक अबाउट दिस, लेकिन इसमें कोई मजाक नहीं है एट ऑल। ही इज अ जनरल, ये एक जनरल है, एंड ही कांट अंडरस्टैंड, और ये समझ नहीं सकता, व्हाट अ कॉमन मैन लाइक मी, कि मेरे जैसा सामान्य आदमी इज गोइंग थ्रू, पर क्या बीत रही है। तो यानी इसको ये मजाक लग रहा है, उसको ये शायद समझ नहीं सकता, क्योंकि ये बड़ा आदमी है, तो मेरे जैसे सामान्य आदमी पर क्या बीत रही है ये नहीं समझ सकता। आई एम नॉट गोइंग टू बेग दैट्स मेन्स पार्डन अगेन। अब चर्वियाकोव ने अपने दिमाग में डिसाइड कर लिया कि आई एम नॉट गोइंग टू बेग, अब मैं मांगने वाला नहीं हूं। बेग मतलब मांगना। दैट्स मेन्स पार्डन, इस आदमी से माफी, अगेन दोबारा। आई विल राइट हिम अ लेटर, अब उसने डिसाइड किया कि मैं इसको एक पत्र लिखूंगा, छोड़ूंगा तो अभी नहीं। बट आई विल नॉट कम हियर अगेन, लेकिन मैं यहां दोबारा नहीं आऊंगा, ऐसा उसने मन ही मन डिसाइड कर लिया। चर्वियाकोव कुड नॉट स्टॉप थिंकिंग अबाउट द इंसिडेंट। कुड नॉट स्टॉप थिंकिंग, सोचना,
अबाउट द इंसिडेंट, घटना के बारे में। एज ही वॉकड होमवर्ड, जैसे जैसे वो घर की ओर बढ़ा। ही डिड नॉट राइट, घर पहुंचकर उसने दिमाग उसका बदल गया, उसने नहीं लिखा। वहां क्या सोच रहा था कि पत्र लिखूंगा, घर पहुंच के उसने सोचा कि नहीं यार लिखता नहीं हूं। दैट लेटर टू जनरल, कि मैं जनरल को पत्र नहीं लिखता हूं। ही थॉट एंड थॉट बट कुड नॉट थिंक ऑफ एनीथिंग टू राइट। ही थॉट एंड थॉट, उसने बार बार सोचा बट कुड नॉट थिंक, लेकिन सोच नहीं सका टू एनीथिंग टू राइट, कुछ भी लिखना। बार बार सोचा पर उसे लगा कि यार क्या लिखूं। ही डिसाइडेड टू गो बैक टू द जनरल द फॉलोइंग डे। ही डिसाइडेड, उसने फिर से तय किया कि टू गो बैक, अब वापस जाऊंगा टू द जनरल के पास, द फॉलोइंग डे, अगले दिन, एंड एक्सप्लेन एवरीथिंग इन पर्सन, और व्यक्तिगत रूप से सारी बातें फिर रखूंगा। पहुंच जाता भैया अगले दिन। फिर आगे कहता है कि आई केम यस्टरडे एंड ट्रबल्ड योर एक्सीलेंसी। आई केम यस्टरडे, में कल आया था, एंड ट्रबल्ड, और परेशान किया, योर एक्सीलेंसी, मेरे मालिक आपको। इसके बाद इसमें देखो कुछ मिटा हुआ सा लग रहा है, ही, और यहां होगा कुछ लास्ट में। चलिए कोई दूसरी बुक में देख लेता हूं। हाँ, ही मम्मल्ड, यहां थोड़ा सा मिसप्रिंट है। ही मम्मल्ड एज ही फेस्ड द जनरल, और वह थोड़ा सा बड़बड़ाया जब उसने जनरल की ओर चेहरा किया, बट नॉट विद द आइडिया ऑफ जोकिंग। तो वो कहता है कि श्रीमान जी, जोकिंग का मेरा कोई विचार नहीं था। एज योर एक्सीलेंसी रिमार्क, जैसे मेरे मालिक आपने कहा था, आई वॉन्टेड टू आस्क फॉर योर फॉरगिवनेस, मैं तो केवल आपसे माफी चाहता हूं। बिकॉज वेन आई स्नीज्ड, क्योंकि जब मैंने छींका, आई डिडेंट ड्रीम ऑफ जोकिंग, उस समय तो मजाक मैंने सपने में भी नहीं सोचा। हाउ कुड आई डेयर डू सच अ थिंग, मैं कैसे इतना साहस कर सकता हूं ऐसा काम करने का, यानी मजाक करने का, वो भी आपसे। तो इतना बड़ा साहस मैं कैसे कर सकता हूं। टू जोक वुड बी टू शो नो रेस्पेक्ट फॉर पर्संस। टू जोक, वैसे भी मजाक करना ये व्यक्त करता है कि आप व्यक्ति का सम्मान नहीं करते। तो उसने सारी बातें बता दी, लेकिन जनरल को लगा कि यार अब तो हद हो गई, माफी माफी माफी। तो इससे जनरल इतनी बातों से बहुत ज्यादा चिढ़ गया, और वो चिढ़ के एकदम खड़ा हुआ और बोला, गेट आउट, चले जाओ। रोवर्ड द जनरल, जनरल दहाड़ा। सडनली क्वेकिंग एंड ग्रोइंग रेड इन द फेस, सडनली, अचानक, क्वेकिंग यानी पूरा तमतमा गया, एंड ग्रोइंग रेड, और चेहरे को लाल कर लिया, इन द फेस। व्हाट, क्या। विस्पर्ड चर्वियाकॉफ, चर्वियाकॉफ ने धीमे से कहा। ही वॉज हॉरिफाइड, चर्वियाकॉफ भयभीत हो गया। टू सी, देख कर, द जनरल सो एंग्री, जनरल को इतना क्रोधित देखकर। समथिंग सीम्ड टू ब्रेक इनसाइड चर्वियाकॉफ, ऐसा लगा जैसे चर्वियाकॉफ के अंदर कुछ टूट गया हो। ही स्टम्बल्ड थ्रू द डोर, वो दरवाजे से ठोकर खाया, स्टम्बल माने ठोकर खाना। एंड आउट इनटू द स्ट्रीट, और बाहर गली में आ गया। ही कुड नॉट सी और हियर अ थिंग, वह कुछ भी ना तो सुन पाया और ना ही देख पाया। एंड ही क्रॉल्ड एलोंग द पेमेंट, और बिल्कुल धीमे धीमे चलता गया, पेमेंट मतलब पैदल रास्ते पे। ही वॉकड होम, वो घर की ओर चला, मैकेनिकली, सामान्य तरीके से। एंड व्हेन ही रीच्ड देयर, और जैसे ही वो घर पहुंचा, ही ले डाउन ऑन ए सोफा, वो जाके एक सोफे पे लेट गया, क्योंकि अब चर्वियाकॉफ को बहुत कष्ट हो गया, बहुत बुरा लग गया। विदाउट टेकिंग ऑफ हिज यूनिफॉर्म, और उसने अपनी यूनिफॉर्म भी नहीं उतारी। एंड डाइड, और मर गए। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी थी, यानी एक माफी मांगते मांगते सामने वाला बेचारा माफ हुआ कि नहीं हुआ, लेकिन वो मर गया। तो बहुत अच्छा चैप्टर है, इसके क्वेश्चन आंसर भी आपको बड़े इजी लगेंगे, क्योंकि चैप्टर ही इंटरेस्टिंग है।